पता नहीं हो पाएगा कि नहीं हो पाएगा, एक कदम आगे बढ़ाएंगे तो पता नहीं क्या हो जाएगा, आप थक जाएंगे, हम लगेगा अब नहीं हो पाएगा, इससे आगे नहीं बढ़ पाएंगे। वही मोमेंट है कि आपको क्या करना है, टिके रहना है, जस्ट बी देयर। लाइफ का मेन कॉन्सेप्ट है बी देयर, टिके रहो, कुछ मत करो। तूफान आया है, तूफान चल जाएगा तो सब कुछ साफ भी करेंगे, जस्ट बी देयर। और एक कदम बढ़ाओ, समय बढ़ा दो, क्यों? क्योंकि एक आप एक लौटे इंसान होगा जो कदम बढ़ा रहे होंगे, बाकी लोग हार चुके होंगे। बाबर बनना है तो ये करना पड़ेगा। इसके बाद इसने चार तीन बैटल और लड़े, लेकिन एक भी बैटल में नहीं हारा। क्यों? क्योंकि राणा सांगा ने कहा था तो मैं हेल्प करूंगा, हेल्प नहीं कर रहा, इसकी बात है, धोखा दिया। बिल्कुल आज पूरे तुम्हारे युवा ने धोखा दिया। 1527 बैटल ऑफ खानवा, और बैटल ऑफ खानवा 20 दिन तक चलता है, क्योंकि दोनों एबल वॉरियर्स 20 डेज में और पावर को अनाउंस करना पड़ता है क्या जिहाद। For the first time in India, Jihad was announced. और इसी में वो टाइटल लेता है गाजी का, स्लेयर ऑफ एनिमीज, और राणा सांगा को मार दिया जाता है। इसके बाद इसने तीसरा बैटल लड़ा, बैटल ऑफ चंदेली, उसमें भी नंदिनी वाली को हरा दिया जाता है। चौथा बैटल लड़ता है अगले साल, बैटल ऑफ कलकर, उसमें नाबूद लोदी को हराया जाता है। तो 4 साल, 4 बैटल, चारों में विक्ट्री, क्योंकि वो थ्रेशोल्ड पार कर चुका है, अब उसको कोई जाना नहीं। अब वो 8-10 लड़ाइयां भी लड़ता तो भी जीतता, उसको पता है जीतना कैसे। तो बैटल ऑफ पानीपत हो गया, वहां एक एंट्री फ्री से इन द बैटल ऑफ पानीपत। यूजिंग इन द बैटल ऑफ पानीपत using Tulubuma, using Tulubuma technique, ये जो flank and rank formation है, इसी को हम लोग Tulubuma technique कहते हैं। Using Tulubuma technique, cannons and large amount of gunpowder. Large amount of gunpowder. Babar with his sheer grit, won the battle. Sheer, SSEER, grit, GRIT, won the battle of Panipat. This battle is important in many senses. Number one, लिखे जल्दी introduction of Mughal Empire in India. Mughal Empire in India, which will be there till 1857, which will be there till 1857. Last ruler, Bahadur Shah Zafar II. But the greater empire will end at 1707. The greater empire will end at 1707. 1707, death of Aurangzeb. Number two, देखिए. Unification of India once again. Unification of India once again under one power. Number three, introduction of
new socio-cultural perspectives like food culture, clothing culture, and Indo-Islamic architecture. Number four, introduction of gunpowder and new technique of warfare. Introduction of gunpowder and new technique of warfare. Next. End of Rajput kingdoms. End of Rajput kingdoms and their supremacy. यहाँ से राजपूत जो हैं गुलाम हो जाएंगे. अब ये लोग क्या करेंगे? चापलूसी करेंगे. पहले मुगल्स, उसके बाद अंग्रेजों. ये कुछ इंप्लीकेशंस बैटल ऑफ पानीपत. आपको एक काम करना है, काम ये करना है कि आपको रीजंस फाइंड आउट करने हैं फॉर द सक्सेस ऑफ बाबर. ये तो बहुत आसान सा काम है, कर लो क्या? जो भाई बाबर वाज सक्सेसफुल इन द फर्स्ट बैटल ऑफ पानीपत, ठीक है, हो जाएगा. बहुत सोशियो कल्चरल पर्सपेक्टिव ऑफ दिल्ली सल्तनत. सोशियो कल्चरल पर्सपेक्टिव ऑफ दिल्ली सल्तनत. Introduction of Islam. Parganah system became prevalent. Parganah system became prevalent along with confinement of women, along with confinement of women in homes, confinement of women in homes. Paragraph 6. Islamic society also went under. Several divisions based on their working. Elite class was called. Elite class was called Ashraf. Middle class was called Arjun and lower class was called Afzal. Elite class was called Ashraf
middle class Arjun. Lower class, Amsal. Scholar class was called LSF. LA, SAF, and LA color. LSF and LA color. Scholar class was called LA SAF and LA color. There was no concept of egalitarianism. There was no concept of egalitarianism in medieval India among Muslims. Though the concept of Islam is based on egalitarianism. Egalitarianism, sister. फिर देखिए पैराग्राफ चेंज करके एडमिनिस्ट्रेटिव यूनिट्स वर एज फॉलोस सल्तनत वॉज डिवाइडेड इंटू इक्ता वॉज डिवाइडेड इंटू शिक was divided into Pargana was divided into village ko kaha jata tha khud khut khud Sultanate will be ruled by Sultan Ikta by Iktadar Shik by Shikdar Pargana by Amir, put by Mukadam, या फिर आपका चौधरी भाई पंखा बंद करो आप बोलो किसका खुद का मतलब लैंड ऑर्डर ये कैसे हो गया कब हुआ ये खुद मतलब या तो आपका विलेज या फिर खुद कई बार जो इंसान है जो विलेज को रूल कर रहा है उसको भी खुद बोल जाता और बोला जाता है किस्मत एक खूटी ठीक है किस्मत एक खूटी पोजीशन का नाम होता था कि उसको क्या मिला हुआ है उस गांव का सारा चार्ज मिला हुआ बट खुद ये लाइन वाला कहाँ चला गया ये तो मतलब नया कॉन्सेप्ट सुनाई दे रहा है कहीं पढ़ा है आपने कहीं लिखा हुआ है तो बताइए ले आइए अभी उसको रिजॉल्व कर देता है कोई नई चीज है तो
the most important people was in the village of the Kut land owners. So Kut village in Yuvala. Kya likha? In the most important people in the village. The whole village is not Kut now. Most important people in the village. हाँ, मैंने अभी थोड़ी देर पहले एक सेंटेंस बोला था कि विलेज वो स्लैश करके लिखा हुआ है खुद इधर मुकादम और चौधरी. आपने पूछा, मैंने ये भी कहा कि कई बार जैसे जो ओनर है ठीक, जिसको पूरे गांव का वो जिम्मा दिया जा रहा है ठीक, उसको भी क्या बोला जाता था खुद, और पूरा नाम था किस्मत फूटी. वही बात है, मैं वो जो उसमें लिखा है उससे ज्यादा बता रहा हूं आपको सारे पर्सपेक्टिव. बट हाँ ठीक है, ये अपना लिख लिया, आइए आगे बढ़िए. हाँ बिल्कुल ऑन करता, इधर वाला भी कर दो, गर्मी में बैठ लो. क्योंकि आखिरी में तो फेलोशिप तुगलक ही था ना, उसके बाद कोई बड़ा रूलर आया नहीं जो उसको चेंज करे. अभी ये हेरिडिटरी ही है. आगे लिखे सब ऑफ द इम्पोर्टेंट पोजीशंस. अच्छा मतलब मैं पंखा चला दी, नहीं तो लोग फिर कमेंट करने लगते हैं. बताइए कितनी गर्मी में बैठा के पढ़ा रहे हैं हमको. लिखे उलेमा और उमरा, इसको बताइए आपको पहले से ही एक क्या है थियोलॉजियंस है, दूसरे जो है वो आपके नोबिलिटी इंफ्लुएंशियल लोग. इसके अलावा दीवाने अरीजन मालिक आपको पता है, वार्ड ऑफिसर, दीवाने वजारत और दीवाने अर्ज और दीवाने अरीज. दीवाने अरीज इज अ मिलिट्री डिपार्टमेंट, दीवाने वजारत इज अ रेवेन्यू डिपार्टमेंट. ये भी आपको पता है ठीक. प्लस आपको मोनियाज भी पता है, आपको बरीज भी पता है, आपको शहनाय मंडी भी पता है. क्यों? क्योंकि दिल्ली सल्तनत के मैक्सिमम रिफॉर्म्स आर लेड बाय अलाउद्दीन खिलजी, तो उसके जो ऑफिशियल्स हैं वो अभी भी क्या है चल रहा है. एक जो ऑफिशियल आपको नोट डाउन करना है लिखे दीवान ए मुस्त खरास. हाँ दीवान ए मुस्त खरास, दीवान ए मुस्त खरास. दीवान ए मुस्त खरास कौन था? ही वॉज द इंस्पेक्टिंग पर्सन. जो सोसाइटी और आपका जो एडमिनिस्ट्रेशन है उसको क्या करेगा? इंस्पेक्ट करेगा. दीवाने मुस्तखरास. फिर उसके बाद लिखे जस्टिस वॉज सर्व्ड बाय काजी. जस्टिस वॉज सर्व्ड बाय काजी और सदर उस सुदर. सदर उस सुदर. उसके बाद लिखे दीवाने इंशा डिपार्टमेंट ऑफ फॉरेन रिलेशंस. दीवान ए, ए लिखना जानते हो बीच में आई लगाना, इंशा आई एन एस एच ए, दीवाने इंशा. दीवाने रसालत, दीवान ए रसालत, आर ए एस ए एल ए टी. दीवाने रसालत वॉज अ रिक्रूटमेंट डिपार्टमेंट फॉरन रिलेशंस. मीर बख्शी, इंचार्ज ऑफ आर्मी. मीर बख्शी इंचार्ज ऑफ आर्मी. दीवाने रसालत
recruitment department. Mir Bakshi, in charge of army. Amir Yakur, pata hai aapko? Head of post department. इसको मत लिखो, लिखा हुआ है ऑलरेडी, उसको नहीं बनाया था याकूत को, आमिर याकूत के बेचारा मारा गया हो। लिखे सर ए जहांदार, सर ए जहांदार, एस ए आर सर ए जहांदार। इन चार्ज ऑफ बॉडीगार्ड्स, कभी आपसे पूछा जाए कि दिल्ली सल्तनत के लिए मतलब डिजाइन के लिए कौन जिम्मेदार था, तो आंसर कौन जिम्मेदार था दिल्ली सल्तनत के डिजाइन के लिए, फिरोज शाह तुगलक, मोहम्मद बिन तुगलक हु लेड द फाउंडेशन एंड फिरोज शाह तुगलक कैपिटलाइज्ड, ऐसा बोल रहे क्योंकि असली पाप जो है मोहम्मद बिन तुगलक ही करके चला गया था, उसी के टाइम से डिसइंटीग्रेशन स्टार्ट हो गया था और डिसइंटीग्रेशन होते होते समय लगता है, उसका इफेक्ट कहाँ दिखा, फिरोज शाह तुगलक के टाइम पे। फिरोज शाह तुगलक वाज अ केपेबल रूलर, ही वुड हैव मैनेज्ड टू गेट अ होल्ड ऑफ द एम्पायर बट ही वाजंट। उसने क्या किया, उसने उलेमास की बात मानी and he started ruling in the Sultanate area with Sharia law. तो उसकी वजह से क्या हुआ कि जो पब्लिक है वो इनके खिलाफ हो जाती है, जज़िया इम्पोज कर दिया आपने, खराज इम्पोज कर दिया, ज़कात इम्पोज कर दिया, तो पब्लिक इनके खिलाफ हो जाती है और पब्लिक के खिलाफ हो गई तो आप रूल नहीं कर पाएंगे, ठीक। यू हैव टू इंक्लूड पब्लिक इन द एडमिनिस्ट्रेशन, उनको आप अलग नहीं कर सकते। Public should feel that king is doing something for us. Public should not feel that king is going against us. भले आप उसके लिए काम कर रहे हो, public उससे मतलब नहीं। Public बेवकूफ है। Public को चाहिए कि हाँ राजा जो है मजबूत है, हमारे लिए काम कर रहे हैं। Religion बहुत बड़ा factor है इंडिया में। And religion ancient and medieval time में it is acting as the constitution for the common public. रिलीजन अभी भी एज अ कॉन्स्टिट्यूशन वर्क करता है कॉमन पब्लिक के लिए, एंड इफ यू आर प्लेइंग विद रिलीजन यू आर प्लेइंग विद द हार्ट्स ऑफ द पब्लिक, और आप अपने साथ खेल रहे हैं, आपकी गलती गिर जाएगी। तो नेता लोग रिलीजन को मोरल क्यों बनाते हैं, बिकॉज रिलीजन इज द कॉन्स्टिट्यूशन, और रिलीजन का हार्ट ना लिया जाए तो हो सकता है नेताजी की कुर्सी खतरे में आ जाए, ठीक है, क्योंकि जनता बेवकूफ मासूम नहीं है, बेवकूफ है, उसको अच्छा काम करो नहीं दिखाई दे रहा, उस पर बात करो। देखो वर्षा तुगलक ने क्या किया, इतने अच्छे से काम किए, उस खराब काम किया उसने नहीं, लेकिन एक बार गिर गए। लेकिन जब राजा अच्छे काम ना करे, लेकिन जनता को फील कराए मैं तुम्हारे धर्म के साथ, मैं तुम्हें कुछ नहीं होने दूंगा, मैं तुम्हें नौकरी नहीं दूंगा लेकिन तुम्हें ये फील कराऊंगा यू आर सिक्योर, तो जनता खुश। दिल्ली सल्तनत में ऐसा ही हुआ, इसका प्रेजेंट सिनेरियो से कोई लेना देना नहीं, अगर प्रेजेंट सिनेरियो में ऐसा कुछ पाया जाता है तो उसे मात्र एक संयोग कहा जाएगा। लिखिए मुगल एम्पायर, मुगल एम्पायर, तुम दोनों भी सुने वाले हो ना, आज शाम को कैसे आए, मेरे को पता चल रहा है मिस हो गया, क्यों मिस हो गया, तुम्हारा भी एग्जाम था, समझे थे यार, नहीं समझे,
placing Mughal empire. Founder of the Mughal Empire, founder of the Mughal Empire in India, was Zahiruddin Muhammad Babur. Ek bar pura naam likh lo, baad mein fir Babur Babur ji. Babur bahut hi masoom insaan hai. Bechare ka naam aise hi banna ho gaya. Itna bura nahi tha jitna logon ne usko badnaam kar diya. Zahiruddin Muhammad Babur. Mughals का